हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू अवर न्यू वीडियो। दोस्तों मैं अभी चला रहा हूँ ब्रेजा, जो मैंने अभी कुछ दिन पहले ही ली है और इसमें एक प्रॉब्लम आ रही है जिसको दिखाने के लिए मैं आया हूँ ऋषु भैया के पास। क्या ऋषु भैया लगाए के भाई के ना हटाई क्या करे के बा? पिछला ब्रेकवा में एक आवाज़ आता, पता ना जैसे ब्रेकवा धरा ना कच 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 करा था। जितना तेज ब्रेकवा ला उतना तेज आवाज़ बढ़ा था। चलो तो चेक कर लेते हैं तो के हटाई लगे भाई के चेक करवा, चलो तोहरे चेक हो जा। हमरा चेक करवा। चलो दोस्तों, मैंने रिसेंटली ली है इसको और इसके बाद मेरे को सबसे बड़ी है कि ये दिक्कत लगी इसमें। और इसकी ओडोमीटर रीडिंग दिखा देता हूँ मैं, ये कितनी चली है। ये चली है 1,50,712 किलोमीटर। और जब से मैंने लिया है इसको अभी ज़्यादा मैंने चलाया तो नहीं है, लेकिन एक दिक्कत मुझे नज़र आई इसमें ब्रेक लेते समय, जो मैंने कहा कि पहले इसको दिखा लेना ही सही है। क्योंकि यार वो ब्रेक शू की दिक्कत होगी तो इसमें ड्रम का मोटा खर्चा आ सकता है। इस साइड है सुबह, इस तरफ क्या आवाज़ है चेक कर चला के। चला अपना चलावा चलल तो भी है 1.5 लाख, लेकिन इंजन तो काफ़ी अच्छा बैकर। अरे भाई तो ओरिजिनल में चलो ये हो। हाँ ओरिजिनल चलल भी है। 1,49,000 पे सर्विस रिकॉर्ड लास्ट कर बा। हां और 1,24 पे क्लच भी चेंज बा, ओकरो बिल बा 18-20 हज़ार के। आओ चेक करा जा, चलो चलो चेक करा ना। शीशा खोल ला, चारों जन ला शीशा खोल ला, आगे वाला म्यूजिक सिस्टम बंद कर ला। और जैसे ही ब्रेकवा ले बा वैसे ही बाजी पीछे चेक चेक करा, महसूस करा कहाँ से बा। दोस्तों ये इसकी आवाज़ भी थे ऐसी, बिल्कुल भी पता नहीं चलता है कि ये गाड़ी 1.5 लाख किलोमीटर चल चुकी है। ऐसे ही मारुति को नेशनल इंजन ऑफ ईयर का अवार्ड नहीं मिला है। ये DDIS की बैजिंग इसकी। बढ़ावा इतना पे ना हो जाए, तेज चलाए के पड़ी। हाँ जा तो चला के देख ला। कुछ समझ आई ला कचकचा दी का तू है तो कहो तो नहीं कहाँ से बा आखिर। और वो पूरा दरी चाप के मारला पर तो कचकचा। हाँ तो कहाँ से बा आखिर, पीछे से तो आवाज आवत। पीछे से बा तो हुए तो बात बा कहाँ से बा। अब हमरा भेजे के रहल भदोही अर्जेंट में, शादी पड़ल घरे जानते बड़ा। I10 में भेजवे कि ना भेजवे। ड्राइवर आगे कहो तो हम ही ले जाए ऑटोमेटिक ऊँचा गाड़ी भी। अब का कहीं हो के क्या है ऐसे। भाई बच देने मने 80 को हाँ ये पिकअप बहुत बा, पिकअप बा ऑटोमेटिक से पिकअप बा, ऊपर ले खींचा था ना। गाड़ी तो दी कूलिंग भी एक तगड़ा बा। हाँ सब चीज़ गाड़ी में कोनो दिक्कत नहीं है। ऐसा खाली सर्विस बा जौन भी वाली अलग के बाद। अब देखा ये रखा तो नहीं कि I10 पापा के ऊपर बा। देखो माजा खातिर तो हो ये भी है। मजा के बात नहीं है ना, नया नया जौन सिस्टम E85 अभी पेट्रोल में बा। आइसो बिटनॉल 15% डीजल में मिलाए के कहत रसन, तो ज़्यादा महंगा चीज़ रखल भी ठीक नहीं है। कब का हो जाए कोनो भरोसा नहीं है, पैसा बहुत ज़्यादा डूबी। 20% आइसो बिटनॉल, हां अरे नहीं 5% से अकेले 15-20 का ही आसान था। दिक्कत है डीजल इंजन के ना। डीजल इंजन के तो कोनो दिक्कत नहीं। चला देखा है क्या, देख ला कहाँ से दिक्कत बा। हाँ। यही तरह चला के देखा ना है क्या, कुछ पकड़त नहीं है ना। हैंड ब्रेक का तनी थोड़ा ही पकड़त है, एक तन चलेबा आवाज था आवता, पकड़ के चल। साई साई करत था, का साई साई करत था। ए भाई एकनी में पेच उच ना होला। आखिर पकड़त कहाँ भाई, फ्रेश बा। ये तो एकदम फ्रेश बा। ब्रेक भी ठीक है ठाक बा, ऑटोमेटिक एडजस्टिंग है। तो ब्रेक तो ठीक है ठाक बा। ऑटोमेटिक एडजस्टिंग ना करे के पड़ला है। ताकि ब्रेक भी ठीक बा कहीं। ब्रेक शूल ठीक बा। तो आखिर कहाँ से आवाज़ आवता, कि हमें कौन दिक्कत है नहीं हमें है। दिक्कत नहीं है।
आखिर कहीं ना कहीं से बात हवे ना, मन में जब भ्रम हो जाला ना तो संतुष्टि कर लिए ठीक बा। चेक करके चला निर्दर तो बनावत रहे। ए तरह बाकी डरा डरा चलाता आदमी ब्रेक लियाला से कोनो फॉल्ट होगी तो चेक हो जाए तो निडर चली आदमी बिना डर ले। लेकिन चलत ये बड़ी स्मूथ। हाँ चलत तो भैया ठीक, हम चलावत नहीं। हमें कुछ धराई हो कि यो खाली जाई। यो तो आवाज करते बा इतरे हां खोला नहीं है या कौन का तो पैसा मंगा लो कैसे ए लड्डू हाथ ले लो। यो तो ऐसे ही आवाज करता जितरे वो करत रहला, कच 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 पकड़ता ना क्या आवाज करता कुछ खिंचाई हथौड़ी ले हथौड़ी हाथ पूरा पीट दिया ना पे या कमाल हम मारे नहीं एकदम भक से फेंक देला। ठीक है नया बाबा दे कंपनी के है, कंपनी के है, कंपनी के बताओ तो देखा ये पेस्टिंग लागल बने है तरह एकदम मैं ओरिजिनल बा। देखा ये पर पेस्टिंग है तरह खोलले बड़ा तन से रगड़ता हल्का से मान ली का चलो लगाओ यो कसा गेल उन्हीं वाला कसा गेल, अब खाली चेक करे के रह गेल बा। तो आखिर कहीं सब पकड़ाइल ना तो कैसे पता चले फिर जान तरह भी तो लोग हमें लगा हार्ड हो गेल बा। आ ये कुल देखे के बाद जगह जगह है छोड़ ले बा। वो तो फिर भी करी लगा लगा के आ हाइयो बा एगो यो उखड़ल बा। ये फिर भी तो डाले थोड़ी देख लो जन छोटा मोटा काम बा को ये देखा है मैंने क्या लगा ठीक लगा तो ये कंपनी का लगावला ना, अलग से थोड़ा नहीं लगावल। तो कंपनी के एसेसरीज आई कोनो बाहर से थोड़ा नहीं, कार श्रृंगार वालन के सामान ना, ये कंपनी से आवेला, टोटल एसेसरीज में आवेला। जब तू नया गाड़ी लेबा ना तो कंपनी फेयर में पड़ी कि तो ज़्यादा से ज़्यादा पैसा के हम एसेसरीज बेची, हमें फ़ायदा होला। तो वे कुल हाँ आओ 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 चला के तो देख लिए लेकिन कोई दिक्कत लगी नहीं। ऋषि भाई क्या करना पड़ेगा इसके लिए? ब्रेक नया डाल दिया जा सही हो जाए फाइनल बा एकदम। ब्रेक चलत है तो गरम हो जाता तो दिक्कत करे लगती है वे आवाज गरम में। हाँ तो चलने में लॉन्ग चलने में कोनो दिक्कत है एकरा से? ना लैंग चलला में ब्रेक चेंज करके चला ब्रेक शूट चेंज करवा दें। हाँ, चेंज चलता है कि सर्विस देखा तनी पूरा हो जाए, हाँ। कोई दिन चला ली तन 200 किलोमीटर ना चला के देख लियल जाए, कोनो दिक्कत नहीं ना गाड़ी में, ओकरा बाद सर्विस कर दियल जाए। 100-200 किलोमीटर चला ली। थैंक्स फॉर वाचिंग दोस्तों।